اللهم صل على سيدنا شفينا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا عزيز يا غفار يا رب العالمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب ارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين اللهم سير قائم فرما جب تک زندہ رہیں ایمان پر استقامت نصیب فرما جب مرنے کا وقت آئے تو کلمے والی موت نصیب فرما حسن خاتمہ عطا فرما اے پروردگار ہم سب کے جمع ہونے کو تو قبول فرما جو جو ذمہ داریاں تو نے دی ہیں جن جن عہدوں پر تو نے اپنے فضل سے اپنے ارادے سے ہمیں فائز کیا ہے اس ذمہ داری کو اور اس عہدے کے حق کو ادا کرنے کی ہمیں طاقت و توفیق عطا فرما ایسا کچھ کر جائیں جس سے قوم کا ملت کا بھلا ہو ہمارے مرنے کے بعد ہمارے جنازے کو ہماری قبر کو دیکھ کر ہمارے نام کو سن کر قوم و ملت کے غربا اور مساکین ہمارے حق میں دعائیں کرے ایسا کچھ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما سب کچھ تیرے چاہنے سے ہوتا ہے سب کچھ تیرے توفیق سے ہوتا ہے مولا ہم اپنی ذات سے کچھ نہیں کر سکتے ہم تو عاجز ہیں مجبور ہیں مولا بس آج اس مبارک موقع پر ہم دستگیر شریف صاحب کے ساتھ ساتھ امت کے تمام مرحومین کی مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں اے اللہ ان کے بچوں نے ان کے گھر والوں نے جتنے قرآن سورہ یاسین درود شریف آیت کریمہ اور جو بھی ان کے نام سے کلمہ طیبہ پڑھا گیا ہے ایک ایک لفظ کے اجر و ثواب کو سب سے پہلے ہم سب کے محسن اور آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اطہر کو پہنچا دے آپ کے طفیل سے تمام عالم کے مسلمانوں کو اس کا ثواب عطا فرما بالخصوص مولا اس کے ایک ایک لفظ کو اس کے اجر و ثواب کو جناب دستگیر شریف صاحب کی روح کو پہنچا دے ان کی قبر کو نور سے منور فرما دے مولا آج مچھر بیٹھتا ہے تو نیند نہیں آتی آج کی اس گرمی میں ہمیں اللہ سکون نہیں ملتا وہ کیا دن ہوگا جب سب ہمیں قبر کے گڑے میں ڈال کر آ جائیں گے وہاں پر مولا دنیا کی کون سی طاقت ہے نہ بسترا ہے نہ تکیہ ہے وہی مٹی کی چادر وہی مٹی کا بچھونا وہی مٹی کا سرہانا مولا دنیا کی کوئی طاقت قبر میں ہمیں راحت نہیں دے سکتی زمین اور آسمان میں تو ہے مولا تو ہے تیری ذات ہے مولا تو چاہے تو اس قبر کے گڑے کو جنت کا باغ بنا سکتا ہے جنت کی ہواوں کو چلا سکتا ہے مولا سارے مرحومین کی قبروں میں جنت کی ہواوں کو چلا دے آج نہیں تو کل ہمارا بھی جنازہ اٹھنے والا ہے ہم بھی زیر زمین جانے والے ہیں قبر کے اندھیرے سے وحشت سے دہشت سے تنہائی سے ہمیں بھی مولا واسطہ پڑھنا ہے ہمیں بھی تختے پر لٹائے جانے کا وقت آنے والا ہے وہ دن آنے سے پہلے پہلے ہمیں مولا سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرما اے اللہ جتنے احباب بچے بوڑھے جوان مرد عورت یہاں ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں اے اللہ تو ہی بہتر جانتا ہے اس میں کون بندہ کون بندی کیا حاجتیں لے کر بیٹھے ہیں پتہ نہیں مولا ان میں کون کس درد کا شکار ہے کون کس کی زبان پر کیا فریاد ہے کس کے دل میں کیا حاجت ہے اے اللہ کون کس چھوٹی بڑی تکلیف میں پریشانی میں مبتلا ہے تو علیم بذات الصدور ہے آقا اے اللہ تو کالی رات میں کالے پہاڑ کے کالے پتھر پر چلنے والی کالی چونٹی کو تو دیکھتا ہے اس کی ضرورت کو بھی تو ہی پورا کرتا ہے یہ اشرف المخلوق ہیں تیرا کلمہ پڑھتے ہیں تیرے حبیب کے غلام ہیں مولا
पता नहीं ये लोग क्या क्या हाजतें लेकर हाथ उठाए बैठे हैं, इससे पहले कि इनके हाथ दुआ से नीचे आए, इससे पहले कि ये मजलिस यहाँ से उठकर जाए, इन सब के हक में खैर के फैसले फरमा दे, इन सब की परेशानियों को दूर फरमा दे। इनमें से जो बंदा बंदी जिस छोटी बड़ी बीमारी में मुब्तला हैं, सबको सेहत आजिला मुस्तमिर्रा दाइमा नसीब फरमा दे, सबकी परेशानियों का खातिमा फरमा दे, सबकी नस्लों को आबाद फरमा दे। उन चीज़ों को याद करना चाहिए। और मैं क्योंकि दस्तगीर शरीफ साहब से एक ज़माने से जुड़ा हुआ था, उनसे हमारे वालिद साहब की बहुत गहरी दोस्ती थी, बेंगलोर भी जब भी आता था तो मुलाकात होते रहते थे, मुझे दस्तगीर शरीफ साहब से काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला था, और बहुत सारे ऐसे बातें हैं जो कभी याद कर लेता हूँ तो मुझे अब लगता है कि आजकल के जो ऑफिसर्स हैं उन ऑफिसर्स में इस तरीके के बात यानी इस तरीके के काम करने का तरीक़ा, इस तरीके की आदत और सोच जो थी वो आजकल के ऑफिसर्स में कम नज़र आती है। लोग आते हैं, लोग चले जाते हैं। अब ये तो अल्लाह का एक निज़ाम है, जो आया उसको तो जाना ही जाना है, कोई पहले जाता है कोई बाद में जाता है। अब जाते वक्त उनके जाने का असर कुछ लोगों का जाने का असर सिर्फ उनके फैमिली मेम्बर्स को होता है, कुछ लोगों का थोड़ा बहुत और रिश्तेदारों को होता है, लेकिन कुछ लोग ऐसी एक छाप छोड़ के जाते हैं जिससे दूर दूर तक लोग याद आते हैं और बहुत अरसे तक लोग याद रखते हैं। मुझे लगता है दस्तगीर शरीफ साहब का भी एक ऐसी एक शख्सियत थी उनकी, जो भी उनके कॉन्टैक्ट में आता था, जिससे भी उनकी दोस्ती होती थी, चाहे वो बड़ा ऑफिसर हो या छोटे लेवल का वर्कर हो, मुझे लगता है उनके ऊपर एक छाप छोड़ जाते थे वो। मैं कम से कम शरीफ साहब को 30 साल से मैं जानता हूँ, और मेरे वालिद साहब और शरीफ साहब एक ही डिपार्टमेंट में काम करते थे KSRTC, और बल्लारी के KSRTC एम्प्लॉयज़ यूनियन के प्रेसिडेंट भी थे मेरे वालिद साहब एक लंबे अरसे तक। जब भी बेंगलुरु आते, मुझे लगता है अगर एक आधे दिन के लिए भी बेंगलुरु आते तो शरीफ साहब से एक टाइम एक कम से कम चाय के लिए तो मुलाकात हो जाती थी। मैं जब बाहर बल्लारी छोड़ के बाहर पढ़ने गया, जब मैं मैसूर में पढ़ रहा था, 5 साल तक मैसूर में पढ़ा, उसके बाद हैदराबाद, फिर दिल्ली में मैं JNU में था, जब भी आता था मेरे वालिद साहब यहाँ रहते थे, तो मैं हमारे वालिद साहब और दस्तगीर शरीफ साहब हम लोग खाने के लिए दोपहर का खाना साथ में तय था। लेकिन उनकी एक चीज़ हमेशा मुझे याद रखी, और मैं हर जगह में बोलता भी हैं उन लोगों को, जिस तरह से वो एजुकेशन के ऊपर उनका जो स्ट्रेस रहता था, लोगों को पढ़ाने में और पढ़ाई की तरफ लोगों को ले जाने का उनका जो शरीफ साहब का जो हमेशा एक जो स्ट्रेस रहता था, मैं जब भी आता था मुझे वो उनको पता चलता था कि मैं कॉलेज में बहुत एक्टिव हूँ, यूनिवर्सिटी में बहुत आती हूँ, तो मुझे एक ही बात बोलते थे, भाई आपको अल्लाह जहन दिया है, आप हमेशा जो है डिस्टिंक्शन से पास हो लेके आए हैं, आपको अल्लाह जो है अच्छे जगह में पढ़ाने का एक मौका आपको दिया है, आप क्यों नहीं सिविल सर्विसेज में ज़्यादा टाइम लगाते हैं, सिविल सर्विसेज में क्यों आप सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम क्यों नहीं लेके आप पास कर लेते, इससे जो है आपको आने वाले दिनों में अपनी कम्युनिटी को भी और सोसाइटी को भी मदद करने का आपको एक अच्छा सा एक बड़ा स्पेक्ट्रम मिल जाएगा करके। और वो कोशिश ये करते थे जब भी मैं यहाँ आता था तो मुझे किसी ना किसी ऑफिसर से मिला दें। आज मैं MP बनने के बाद, अब मैं जब यहाँ काम करने लगा कर्नाटका में, और इतने सारे ऑफिसर जो रिटायर्ड ऑफिसर्स मेरे साथ जुड़ के काम कर रहे हैं, यानी मैं उनके साथ जुड़ के काम कर रहा हूँ, अभी मैं यहाँ कोई बैठे तो जमीर पाशा साहब की बेटी की शादी है 2 दिन के बाद, अब वो भी रहे ने, अब उनका जिक्र हुआ, और 2-3 दिन पहले बहुत सारे ऑफिसर्स के साथ हम लोग बैठ के कम्युनिटी इश्यूज़ को पूछते हैं, भाई आप ये सारे लोगों को जानते क्यों हैं। मुझे लगता है वो 50-70% लोगों को, जो ऑफिसर्स को मेरा इंट्रोडक्शन दस्तगीर शरीफ साहब ने करवाया था। अभी मैं जब कुछ नहीं था, जब मैं अभी कॉलेज में यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, मैसूर यूनिवर्सिटी में, फिर उसके बाद दिल्ली JNU में पढ़ता था, और हमेशा जहाँ जाते थे एजुकेशन की बात करते थे, और हमेशा ये कहते, मैं इनका ये नया घर बना था उस टाइम, मैं हमारे वालिद साहब और शरीफ साहब ऐसे ही कहीं जाते जाते बोले घर पे चाय पी के चलते हैं, तो एक ही बार इनके घर गया था, जब वालिद साहब हमारे बोले कि तबड़ा घर बने माशाल्लाह ये वो सब तारीफ करें, तो बोले नहीं जो है आज से मुझे कुछ ज़रूरत नहीं है। और ये जो है मैं बहुत कम लोगों में मुझे लगता है
के ऑफिसर्स में रहता है कि वो खुद बड़े बने, खुद अच्छे अच्छे पोजीशंस पर पहुंचे, लेकिन उस लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 60 साल की उम्र में माँ को याद करते हुए फरमाते हैं, वो तो 6 साल की उम्र में चली गई, काश आज भी वो जिंदा होती। मैं मस्जिद नबवी के मुसल्ले पर मेहराब पर खड़े होकर नमाज पढ़ाना शुरू करता। हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह अनु इकामत कहते और मैं रकात बांध कर सूरह फातिहा पढ़ना शुरू करता। उधर मेरे घर का दरवाज़ा खुलता और मेरी माँ मुझे या मोहम्मद कहकर पुकारती, तो उस ज़ात की कसम जिसने मुझे नबी बनाकर भेजा है, मैं माँ की खिदमत में हाजिर हो जाता। ऐलान फरमाया माँ की पुकार पर, ये इज्जत अल्लाह ने किसी रिश्ते को किसी बंदे को नहीं अता किया। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जन्नत तुम्हारी माओं के कदमों के नीचे है और उस जन्नत का दरवाजा तुम्हारे बाप है। जन्नत में जाना चाहते हो तो माँ बाप की खिदमत करो। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह माँ की इजाजत लेकर सहरा में, जंगलों बियाबान में निकल पड़े अल्लाह की तलाश में। 40 साल गुजर गए, 40 साल जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह दस्तक देते ही दरवाजा, तो वक्त के इतने बड़े वली जिनके लाखों मुरीदी तलाश तेरी कदमों में पूरी हो। मैं जन्नत की तलाश में जंगलों को गया, लेकिन जन्नत तो अल्लाह ने तेरे कदमों के नीचे छुपा कर रखा। माँ बाप वो अजीम रिश्ता है, नबी से पढ़कर किसी मकाम किसी का मकाम नहीं है, लेकिन अल्लाह ने नबी को भी बाप के सामने झुकाया है। आप जानते हैं मेरे और आपके आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा, और ना ही लोग उनको याद करते। मेरे पड़ोस में तशरीफ़ फरमा, पहली बात तो आप ये जान लें, मैं किसी की जी हुजूरी नहीं करता। चापलूसी करना, सामने किसी की तारीफ करना, बढ़ा चढ़ा कर बात करना मुझे आता नहीं, और ना ही मुझे नासिर हुसैन साहब से कुछ हासिल करना है। ये सच्ची बात है। लेकिन पिछले 3-4 साल से हम देख रहे हैं, हालात जान रहे हैं, अल्लाह के ये बंदे, अल्लाह ने इनको भी जो मकाम जो ओहदा अता फरमाया, मुनकसिरुल मिजाज तवाज़ो करने वाले, जो बंदा इनके पास पहुंचता है हुस्न अखलाक से नरमी से बात करने वाले, आप काम करें या ना करें, कम से कम आने वाले को नरमी से बात तो करें ताकि गरीब का दिल बहल जाए, उसे एक उम्मीद हो। आज अल्लाह ने आपको जो ओहदा और मनसब अता किया है, कोई गरीब कोई मजबूर इंसान आपके पास आता है और आप उस ओहदे के असर और रसूख से उसकी मदद करते हैं, तो हदीस पाक में आता है अल्लाह ताला उस दिन आपकी मदद करेगा जिस दिन आप अल्लाह की मदद के बड़े मोहताज होंगे। क़ियामत का दिन, वो दिन बड़ी सख्त ज़रूरत का दिन होगा। आज गरीबों की मोहताजों की मदद करो, कल उस गरीब की दुआएं तुम्हें और तुम्हारे खानदान को जन्नत में पहुंचा दे। अल्लाह के इस बंदे से भी अल्लाह काम ले रहा है, कौम और मिल्लत का दर्द रखते हैं। कई एक वीडियो क्लिप मैंने इनके बयानात सुने, बड़े ज़ोरदार तरीके से माशाल्लाह इन्होंने राजिया सभा में कौम और मिल्लत के हक़ में बात की, आवाज़ बुलंद की, मैंने गौर से सुना और उलमाए किराम ने उस पर चर्चे भी किए। हमारी दुआ है कि अल्लाह के इस बंदे को भी अल्लाह ताला सियासी जो मंजिलें हैं आगे की, अल्लाह ताला मज़ीद इनको तरक्कियात से नवाजे। अल्लाह ताला इनसे कौम खूब कौम और मिल्लत का काम ले। अल्लाह ताला इनसे आज बहुत ज़रूरत है, सियासी एतबार से आज हम मुसलमान मर चुके हैं। हिंदुस्तान के अंदर फ़िलहाल जो सियासी हालात हैं, आज हमारी कोई सियासी हालत नहीं है,
बड़ी हद तक हमारी हालत बहुत बुरी है सियासी एतबार से। बहुत कम लोग बाकी रह गए जो कौम का मिल्लत का दर्द रखते हैं। मुझे पता चला हमारे उमर शरीफ और जुहैब शरीफ साहब से कि जनाब ज़मीर अहमद ख़ान साहब भी यहाँ तशरीफ लाने वाले थे या ला रहे हैं, आ रहे हैं, पता नहीं। अल्लाह के इस बंदे से भी अल्लाह ने बहुत काम लिया, कई गरीबों की दुआएं इन्होंने ले ली, माशाल्लाह। बड़ी खुशी होती है इनके कारनामे सुनकर। अल्लाह करे कि मज़ीद अल्लाह इनको तरक्यात से नवाजे। बिलखसूस दस्तगीर शरीफ साहब ने जो कौम की खिदमत की, अल्लाह कब्र में उनकी खिदमत का बेहतरीन बदला अता फरमाए। उनकी गैर मौजूदगी में अल्लाह ताला उनके बच्चों से वो काम ले, उनके बच्चों की अल्लाह हिफाजत फरमाए। उनके नाम से बहुत सारे 21 कुरान पढ़े गए, 250 सूरह यासीन, सूरह मुल्क 250, कलिमे तैयबा 2,01,000 मरतबा, और आयत करीमा 1,25,000, दरूद शरीफ 500 मरतबा। कितनी बड़ी बात है। आज वो दौर है कि बाप मर जाता है, ले जाकर ज़मीन में गाड़ देते हैं, तो बाप के इस साले सवाब की नहीं, बाप की जायदाद की लोग फिक्र करते हैं। क्या छोड़ कर मरा है, क्या मुझे मिलेगा, लोग इसे देखते हैं। बहुत कम खुश नसीब है वो लोग जो अपने पीछे ऐसी औलाद छोड़ कर जाते हैं जो कब्र के अंदर भी बाप के आराम का ख्याल फरमाते हैं। ये वो खुश नसीब नौजवान हैं, ये उनके सलीम खान साहब उनके दामाद हैं, कब्र में भी ये लोग उनकी राहत का ख्याल कर रहे हैं। इस मौके पर एक ज़रूर मैं गुजारिश करूंगा, मैं दिल पर पत्थर रख कर मैं आपसे बात कर रहा हूं, क्योंकि अभी 4 दिन पहले मेरी वालिदा का इंतकाल हुआ है। मैं बिल्कुल किसी भी तरह यहां के आने या मैं खुद अपनी मस्जिद में मैंने जुमा का बयान नहीं किया। जुमा की सुबह हमारी वालिदा का इंतकाल हुआ है। चूंकि ये मेरे करम फरमा हैं जनाब अलहाज शामीर साहब आनेकल के नेहरू बीड़ी के जो मालिक हैं, ये मेरे बहुत बड़े मोहसिन हैं, मेरे बड़े करम फरमा हैं, इनके कई एहसानात मेरे ऊपर हैं। अल्लाह ने इस नौजवान से बहुत काम लिया है, अल्लाह बुरी नज़र से इनकी हिफाजत फरमाए, हासिदीन के हसद से अल्लाह इस बंदे की हिफाजत फरमाए, अल्लाह हर चीज़ को इनके लिए मुकद्दर फरमाए। इनके भी और इनके दीगर तमाम भाई मेरे भाइयों की तरह हैं, सब यहाँ तशरीफ़ फरमाए। बड़ा मोहब्बत मुशफ़िकाना मेरा ताल्लुक है इन लोगों से, बड़ी मेरी कुर्बत है, इनके एहतराम में मैं हाजिर हुआ। देखिए पिछले 15 दिन से बहुत इलाज थी, जुमा का दिन था। ये वाकया मैं आप लोगों की इबरत के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ, अपनी बात ख़त्म करूँगा। 3:30 बजे तहज्जुद का वक्त था, मुझे अस्पताल से फ़ोन आया, हमारी वालिदा मुझसे बात करना चाह रही थी, हमारी बहन थी, उन्होंने फ़ोन किया, वालिदा ने फ़ोन में सलाम किया और सलाम करते ही उन्होंने कलिमा पढ़ा। कलिमा पढ़ने के बाद कलिमे का तर्जुमा उन्होंने पढ़ा और कहने लगी, बेटा जल्दी आओ, मेरे लिए बहुत कम वक्त है, घर से अस्पताल आओ, मेरे पास बहुत कम वक्त है। मैं फौरन दौड़ कर गया और उनसे बात की, उनके सरहाने खड़े होकर मैं सूरह यासीन पढ़ना शुरू किया। सूरह यासीन की वो ताकत है, वो तासीर है, मरने वाले के करीब आप कुछ ना पढ़ें, सिर्फ सूरह यासीन पढ़ें, सिर्फ सूरह यासीन। नज़ा की तकलीफ को अगर कोई सूरत रोक सकती है, मौत के दर्द को, वो सूरह यासीन है। मैंने 2 काम किए, एक सूरह यासीन पढ़ा 10 मरतबा, 10 सूरह यासीन मैंने सरहाने खड़े होकर पढ़े और उसके साथ साथ जोर जोर से कलीमा पढ़ने लगा। मरने वाले को कभी ये ना कहें कि आप कलीमा पढ़ें, बल्कि तरीका ये है कि कलीमे की तलखी, खुद कलीमा जोर जोर से पढ़ते रहे, ताकि वो सुनकर उसका ध्यान, मरने वाले का ध्यान अल्लाह की तरफ हो। मौत का दर्द होता है, मौत की तकलीफ होती है,
जिसकी वजह से वो इनकार भी कर सकता है, मरने वाले के करीब खड़े होकर सिर्फ जोर जोर से कलिमा पढ़ते रहें, उनको पढ़ने के लिए ना कहें। तो मैंने सूरह यासीन पढ़ा, जोर जोर से कलिमा पढ़ा, अल्लाह की इज्जत और जलालत की कसम, अल्लाह उसके रसूल का कौल बिल्कुल सच्चा है, मौत का जर्रा बराबर दर्द मैंने माँ के ऊपर महसूस नहीं किया। ऐसे 20-30 सेकंड में उनकी जान निकल गई जैसे मस्के में से बाल निकाला जाता है। ये सूरह यासीन की बरकत थी, ये सूरह यासीन की तासीर थी। अल्लाह ने हमारी वालिदा मोहतरमा को कलिमे की मौत नसीब फरमाई। आखिरी मर्तबा उन्होंने कलिमा पढ़कर आखिरी सांस ली। IPS IAS ऑफिसर बनाते हैं, डॉक्टर बनाते हैं, इंजीनियर बनाते हैं, प्रोफेसर साइंटिस्ट पता नहीं क्या क्या है, सब बनाइए, सब जरूरत है, आज की ये जरूरत है, लेकिन इससे पहले अपनी औलाद को एक दीनदार बनाइए। कम से कम दीन की इतनी तो तालीम दीजिए अपनी औलाद को, आखिरी वक्त में वो औलाद आपके काम आ सके, आपका जनाजा पढ़ा सके, आपके मरने के बाद जिस तरह ये नौजवान अपने बाप के लिए इस साल सवाब का एहतमाम कर रहे हैं, इस तरह आपकी औलाद कब्र में जाने के बाद भी आपको याद रखे। उन्होंने एक बच्चे को हाफिज कुरान बनाया, आज क्या हुआ, सूरह यासीन पढ़ा, कलिमे की तलकीन की, अल्लाह ने सबसे बड़ी कामयाबी अता फरमाई। बहरहाल इस जो खिदमात अंजाम देते थे इनके बच्चों से भी मेरी गुजारिश है, बाप की खिदमात को आगे बढ़ाएं, बाप जो करते थे वो आप करें, बाप का जिनके साथ ताल्लुक था, मरने के बाद सबसे बड़ी नेकी ये है।
فالطاغوت تنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربيانا صغارا ربياني صغيرا صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم عزت معاب علی جناب جناب ناصر حسین صاحب دام اقبال ممبر آف پارلیمنٹ راجیہ سبا و دیگر معزز مہمانان اعظام و نوجوانان اسلام میری محترم مور بہنوں مگڑ مدوے ಕನಸಿನ ಸ್ವಂತ ಮನೆ ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೆಂಗೆ ಹಣ ಹೊಂದಿಸ್ಬೇಕಂತ ಟೆನ್ಷನ್ ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀರಾ? ಟೆನ್ಷನ್ ಬಿಡಿ, ನೀವು ಅಡವಿಟ್ಟ ಚಿನ್ನವನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿರೋ ಹಳೆ ಚಿನ್ನವನ್ನ ಇಂದಿನ ಆನ್ಲೈನ್ ರೇಟಿಗೆ ಕೊಂಡುಕೊಂಡು ತಕ್ಷಣ ನಿಮಗೆ ಬಾಕಿ ಹಣ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಕಂಪನಿ, ಇದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕಂಪನಿ.